सो गाइस आज इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले एक और न्यू प्रॉब्लम के बारे में। काफी सारे लोगों को फेसबुक के अंदर जो स्टोरी होता है, स्टोरी का साउंड सुनाई नहीं देता है। ठीक है, आपका वॉल्यूम पूरा फुल है, फिर भी गाइस आप लोगों का स्टोरी का जो साउंड है वो गाइस आप लोगों को सुनाई नहीं देता है। कुछ इस टाइप से गाइस आप लोग को यहाँ पे एरर देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो आपके साथ जो ये एरर देखने को मिला, ये प्रॉब्लम देखने को मिला है, इसको किस टाइप से सॉल्व करना है ये मैं आपको आज इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। तो गाइस वीडियो को पूरा देखना, वीडियो को जरा सा भी स्किप मत करना। लेकिन उससे पहले इतने लोग चैनल पर नहीं हो, पहली बार हो, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, इसके साथ बेल आइकन को दबा करके ऑल प्रेस कर देना ताकि आपको हमारे ऐसे वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस देखो, अगर आप लोग के फेसबुक आईडी के अंदर या फिर फेसबुक अकाउंट के अंदर स्टोरी का साउंड नहीं आ रहा है, म्यूजिक सुनाई नहीं दे रहा है, वॉल्यूम आपका फुल है, तो क्या क्या करना है मैं आप लोग को बता रहा हूँ। सबसे पहले गाइस आप लोग फेसबुक एप्लीकेशन को कट करना एंड उसके बाद आप लोग अपना फोन का जो सेटिंग है, सेटिंग को ओपन करना। ठीक है, सेटिंग ओपन करने के बाद आप लोग के सामने कुछ इस टाइप से इंटरफेस आ जाएगा, जो कि ऑलरेडी में देख पा रहे हो। आपको थोड़ा स्क्रॉल करते हुए नीचे की साइड आ जाना है। ठीक है, नीचे की साइड आने के बाद आपको यहाँ पे काफी सारा ऑप्शन मिलेगा, आप लोग को जाना है पे सिस्टम अपडेट के अंदर। ठीक है, सिस्टम अपडेट के अंदर आओगे तो आप लोग के फोन के अंदर कुछ इस टाइप से आपको सिस्टम अपडेट दिखाया जाएगा। और नीचे गए सब लोगों को चेक करना है कि आपका यहाँ पे अपडेट तो नहीं मांग रहा है। ठीक है, अगर आपका यहाँ पे अपडेट मांग रहा होगा तो आप लोगों को करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पे आप लोग को अपडेट कर लेना है। ठीक है, अपडेट करने के बाद आप लोगों का जो प्रॉब्लम है 99% सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, 1% क्या क्या है मैं आप लोग को बताता हूँ। सबसे पहले क्या करना है, आप लोग को फिर से सेटिंग के अंदर आ जाना है और यहाँ पे आप लोग को ऐप खोजना है। ऐप, ठीक है, ऐप का जो ऑप्शन होगा वो आप लोगों को ढूंढना है। तो यहाँ पे ऐप का ऑप्शन, इस पर टैप कर लेते हैं। ठीक है, एंड इसके अंदर टैप करने के बाद कई सब लोग को यहाँ पे फेसबुक सबसे ऊपर में मिला, अगर नहीं मिलेगा तो सीन ऑल ऐप पे क्लिक कर दो। ओके, इतना करने के बाद आप लोग को यहाँ पे फेसबुक सर्च करना है। ठीक है, फेसबुक सर्च करो, फेसबुक आएगा, इस पर टैप करना और यहाँ पे सबसे पहले क्या करना, आप लोग यहाँ पे स्टोरेज के अंदर जाना। ठीक है, क्लियर कैच करना। ठीक है, अगर आपको आईडी पास याद होगा तो क्लियर स्टोरेज भी आप लोग कर सकते हो। ठीक है, एंड इसके बाद कैसे आप लोगों को करना है बैक, फिर आपको आना है यहाँ पे मोबाइल डाटा एंड वाईफाई के अंदर एंड इसको बंद करना है। ठीक है, 5 सेकंड के लिए बंद करना है, फिर दोबारा इसको ऑन कर लेना है। ठीक है, इतना आप लोगों को पहले कर लेना है। इतना करने के बाद ठीक है, उसके बाद आप लोग को जाना है कहाँ पे, प्ले स्टोर के अंदर। ठीक है, प्ले स्टोर के अंदर आने के बाद सब लोगों को सर्च बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है फेसबुक। ठीक है, फेसबुक लिख के सर्च करना है। फेसबुक लिख के सर्च करोगे तो आप लोग को फेसबुक का एक न्यू अपडेट मिलेगा। ठीक है, सिंपल आप लोग को अपडेट करना है। इस टाइप से मैं कर रहा हूँ, सेम आपको इसी टाइप से क्या करना है, फेसबुक को यहाँ पे अपडेट कर लेना है। अपडेट करने से ये होगा कि आपको हमेशा लेटेस्ट वर्जन मिलेगा। ठीक है, और जो ग्लिच जो बग होता है वो ऑटोमेटिक से फिक्स आउट हो जाएगा। ठीक है, तो जो जो स्टेप मैंने आपको बताया उसको आप लोग एक बार चेकआउट करना, अप्लाई करके जरूर से देखना ताकि आपका जो प्रॉब्लम हो काफी हद तक सॉल्व हो जाए। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हो मेरा फेसबुक जो एप्लीकेशन है फाइनली यहाँ पे अपडेट होने वाला है। कुछ टाइम के बाद यहाँ पे अपडेट भी हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे 96 और 100% हो चुका है डाउनलोड एंड इसको हम लोग फटाफट से इंस्टॉल करते हैं। ये ऑटोमेटिक से इंस्टॉल लेना स्टार्ट हो जाएगा, तो आप लोग को भी क्या करना है, यहाँ पे इसको इंस्टॉल कर लेना है। ठीक है, जैसे गाइस आप लोग फेसबुक को यहाँ पे इंस्टॉल करोगे एंड उसके बाद आप लोग को यहाँ पे ओपन का जो ऑप्शन है वो आप लोग को मिल जाएगा। ठीक है, ओपन करने के बाद गाइस आप लोग जब इसको यूज करोगे, कोई भी सॉन्ग कोई भी कुछ प्ले करोगे तो आपका इजीली प्ले होगा और सब कुछ गाइस आप लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। मैं आपको करके दिखाता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हो, ओपन करते हैं हम लोग इसको। ठीक है, ओपन करने के बाद देखो गाइस यहाँ पे कुछ स्टेप्स यहाँ पे आ चुका है। अब कोई भी वीडियो आते हैं यहाँ पे वॉल्यूम पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे वॉल्यूम अभी शो नहीं कर रहा है, म्यूट दिखा रहा है। ठीक है, आप थोड़ा वॉल्यूम को बढ़ाते हैं, देखो सही है ना, ये हो गया। अब स्टोरी पे क्लिक करके चेक करते हैं, देखो स्टोरी भी चल रहा है। ठीक है, तो इस टाइप से आप लोग सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, अगर आपका फिर भी ये सॉल्व नहीं होता है, आपको ग्लिच प्रॉब्लम बग देखने को मिल जाता है, तो आपको एक ट्रिक और बताता हूँ जो कि 100% वर्किंग फ्री है। ठीक है, आपको करना है क्या, आप लोग को आ जाना है अपने आईडी के अंदर एंड इसके बाद आप लोग को जाना है यहाँ पे अपने क्या बोलते हैं लोगो के अंदर। ठीक है, लोगो के अंदर आने के बाद सब लोगों को थोड़ा स्क्रॉल करते हुए नीचे सर आ जाना है। नीचे सर आओगे तो आप लोगों को यहाँ पे एंड हेल्प एंड सपोर्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर टैप कर देना। ठीक है, और यहाँ पे मिलेगा आपको हेल्प सेंटर का ऑप्शन, इस पर टैप कर देना। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने कुछ इस टाइप से इंटरफेस आ जाएगा। ठीक है, आपको करना क्या, आप लोग को यहाँ पे देखो एक ऑनलाइन भी आप लोग यहाँ से क्या बोलते हो मेटा एआई के थ्रू बात कर सकते हो। अगर आपको यहाँ पे कोई भी दिक्कत होता है तो आप लोग यहाँ से भी बात कर सकते हो। ठीक है, तो मैं यहाँ पे इस पर क्लिक करता हूँ। ठीक है, एंड यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे मैं जो भी प्रॉब्लम हो रहा है वो मैं यहाँ पे लिख दूंगा, तो वो यहाँ से आप लोग बात करके सॉल्व कर पाओगे। एंड इसके साथ आप लोग को और भी यहाँ पे काफ़ी सारा फीचर मिलता है, अकाउंट सेटिंग के बारे में। ठीक है, लॉगिन रिकवरी के बारे में, मार्केटिंग के बारे में, ग्रुप पेजेस के बारे में। तो यहाँ पे पेज पे अगर क्लिक करोगे तो यहाँ पे गाइस पेज का भी ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ पे आप लोग सब कुछ बता सकते हो क्या क्या आपको प्रॉब्लम आ रहा है। ठीक है, तो ये इस टाइप से आप लोग कुछ इस टाइप से प्रॉब्लम को यहाँ पे सॉल्व आप लोग कर पाओगे। ठीक है, बाकी गाइस आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर से बताना। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना
और आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है फिर नहीं हुआ जो उसे बताना, ठीक है। ये सब करोगे तो आपका प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा। अगर आप कुछ भी नहीं करते हो एक बार अपडेट जो उसे कर लेना प्ले स्टोर के अंदर जाकर के, आपका वहीं पे भी मतलब 50% जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। बाकी चलो गाइस, मैं और वीडियो देख लिए, बाय बाय, चेंज, वंदे मातरम।